काम की हाल चाल है दोस्तों, ठीक ठाक हो, सेहत तबीयत ठीक है। तो यह गड्डी साढ़े को आई है जी है ना, पार्किंग तो स्टार्ट नहीं होंगी। यह जो लीवर है ना, यह पूरा पार्किंग तो नहीं जाता, न्यूट्रल करके न्यूट्रल ते आके ना फिर गड्डी स्टार्ट होंगी है। तो किया तो हुंडई एक ही गड्डी है, यदा एक ही सिस्टम है, हिसाब किताब है, सही है। तो अक्सर है जोड़ा इन्हों का जिलदा है ना लूज हो जाता, जिसकी वजह तो गड्डी पूरी जी है वो पार्किंग ते नहीं जाती, गेयर सही नहीं लगते। यदा मैं तुहानू जिलदा वहा देना, जिलदा भी वेख लो एक बार ताकि तुहानू पता रहे। ए असी पेट्रोल की लई कट के ना तो वह बना के लान लगे हैं, इंशाल्लाह गड्डी टाइट हो जाएगी। बाकी अपना ख्याल रखियो। ओके, अल्लाह हाफिज़। इसकी लोकेशन इत्थे ठीक हो गया जी। ओके, अल्लाह हाफिज़।